जय हिंद साथियों, तो आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल बिहारी फंडामेंटल ऑफ साइंस पर। जितने भी स्टूडेंट जो 2026 में एग्ज़ाम दे चुके हैं तो उनको मैं बता दूँगा कि आप बिहार चैनल को सब्सक्राइब कर दें। आप लोग का लिंक डिस्क्रिप्शन में कर दें और आप लोग नोटिफिकेशन कर दें जब बिल्कुल शुरू से क्या रहा जाएगा बिहार में एसएससी रेडियो मतलब ओवरऑल सभी का तैयारी आप लोगों को कराया जाएगा। पहले आप लोग सिलेबस का डिस्कस करेंगे आप लोग को टेंशन की जरूरत नहीं है और जैसे न्यूज़ में गर्दा मचाते उसी मतलब गर्दा मचाएंगे। जय हिंद।